कौन है बाबा फतेह सिंह? तथ्य संख्या 1। बाबा फतेह सिंह, उनका जन्म 12 दिसंबर 1699 को आनंदपुर में हुआ था। तथ्य संख्या 2। फतेह सिंह इतिहास में दर्ज सबसे कम उम्र के शहीद हैं, जिन्होंने 6 साल की बहुत ही कम उम्र में अपनी जान दे दी थी। तथ्य संख्या 3। 7 दिसंबर 1705 को सरहिंद के अधिकारियों ने साहिबजादों और माता गुजरी को पकड़ लिया था। 9 दिसंबर को फौजदार नवाब वजीर खान ने साहिबजादों को इस्लाम कबूल करने के बदले धन और सत्ता का लालच दिया था। साहिबजादों ने अपने धर्म पर अडिग रहते हुए इस प्रस्ताव को ठुकरा दिया था। इसके बाद नवाब ने उन्हें दीवार में जिंदा चुनवाने की सजा सुनाई।